Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bless you, Lord. Bless you, Lord. Praise you. Hallelujah. प्रभु का धन्यवाद हो सबको. जय मसीह की. प्रभु आपको आशीष दे. अमरीश, पास्टर अमरीश जी, रूबी संघेरा जी, जय यीशु मसीह की. ग्रीटिंग्स टू यू यस टी सुमुल. ग्रीटिंग्स टू यू इन जीसस वंडरफुल नेम. प्रभदीप एंड योर फैमिली, मे द लॉर्ड ब्लेस यू ऑल. प्रेज द लॉर्ड. ग्रीटिंग्स टू विनोद क्रिश्चियन जी फ्रॉम कैनेडा, केम शो. हालेलुया. रवि प्रकाश गुप्ता जी, प्रेज द लॉर्ड. जय मसीह की. अमरजीत कौर, द लॉर्ड ब्लेस यू. जसवीर सिंह सुरेंदर, हालेलुया. मे द लॉर्ड ब्लेस यू. हालेलुया. थैंक यू जीसस. ब्रदर ललित मेहरा जी, जय यीशु मसीह की. हालेलुया. थैंक यू जीसस. प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड. प्रेज द नेम ऑफ द लॉर्ड. ग्रीटिंग्स टू विनोदिनी क्रिश्चियन जी फ्रॉम कैनेडा. हालेलुया. थैंक यू जीसस. हालेलुया. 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 थैंक यू जीसस. थैंक यू लॉर्ड जीसस ऑफ नाज़रेथ. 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 Thank you, Lord Jesus Christ of Nazareth. Greetings to Brother Kundan Shah from Delhi. Hallelujah. Lord, we bless your name. Lord, we praise your name. Lord Jesus, we magnify you. Lord, I pray for everyone that is online. Tanuja Seth, Brother Kundan Shah, Jasveer Singh Surinder, Vinodini Christian from Canada, Jasveer Singh Surinder, Brother Lalit Mehra from Delhi, Amrish Kumar, Pastor, Vinod Christian from Canada, Amarjeet Kaur from Jalandhar, Ravindra Gupta ji from Mumbai, Prabhdeep and his family, Yesti Sumol, Ruby Sanghera from Britain. Lord, I cover them all under the blood of the Lamb, each and every one of them, Lord. Speak your blessing and your favor over their lives, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus of Nazareth. Lord Jesus, we come before your throne of grace and mercy, Lord. We bow the knees of our heart in your presence. तेरे चरणों में आते हैं प्रभु, तेरे चरणों में झुकते हैं, तेरे चरणों में अपने आप को हम दीन करते हैं प्रभु जी. हालेलुया. प्रभु जी, हम अपने दिल आपके चरणों में रखते हैं. प्रभु जी, हम अपने आप को खाली करते हैं ताकि प्रभु जी आप अपने पवित्र आत्मा की सामर्थ्य से हमें भरें. हालेलुया. गलियों की धूल था मैं, कुचला सफूल था मैं, जख्मी लाचार पापी, तुझको कबूल था मैं. आकाश पर सजाया टूटा हुआ सितारा, आराधना
हो तेरी, तू जान से भी प्यारा, प्रभु यीशु मसीहा, पापों का तू कफारा। हालेलुया। लॉर्ड, आई प्रे फॉर मंगल थापा फ्रॉम नेपाल, फॉर हिज फैमिली। आई प्रे दैट यू विल स्ट्रेच फोर्थ योर हैंड ओवर हिज लाइफ, पर्टिकुलरली ओवर हिज डॉटर, एंड लॉर्ड दैट योर एंजल्स विल सराउंड दिस मैन। लॉर्ड दैट द हीलिंग अंक्शन विल रेस्ट अपॉन दिस हाउस होल्ड। आई स्पीक द ब्लेसिंग ऑफ इब्राहिम अपॉन मंगल थापा एंड हिज फैमिली। आई स्पीक द ब्लेसिंग ओवर जसवंत सिंह एंड हिज हाउस होल्ड, ओवर ब्रदर साहिल फ्रॉम पाकिस्तान। आई स्पीक योर ब्लेसिंग। लॉर्ड, आई ब्रिंग अमरजीत कौर अंडर द ब्लड कवनेंट। लॉर्ड, आई ब्रिंग सिद्धार्थ सिंह अंडर द ब्लड कवनेंट। आई स्पीक द ब्लड ओवर दिस यंग मैन्स लाइफ। लॉर्ड, आई बाइंड मिस्टर बेनी जॉर्ज विद द ब्लड कवनेंट। जीसस कंज्यूमेटेड द कवनेंट विद हिज ओन ब्लड। He put his own signatures by saying, "Teleosis, it is perfectly perfect. It is completely complete." When he said, "It is finished." Thank you for Amrish Kumar. Bless him, Father. I speak your blessing over Brother Shashi Verma from Delhi. Bless him and his household. Over Darshan Singh from Jalandhar. Bless him, Lord. And over Tanuja Seth from Himachal. I speak your blessing over Brother Kundan Shah from Delhi, over Vinodni Christian from Canada, over Jasveer Singh Surinder. Lord, I speak your blessing over Brother Lalit Mehra and his household from Delhi. Lord, I speak your blessing over Mr. Vinod Christian from Canada. Hallelujah. Lord, bless your servant Ravi Prakash Gupta from Mumbai and his household. Lord, bless Prabdeep and his household. I speak your blessing over your daughter Ruby Sanghera from Britain. Bless her and her household, even her sister who is in India, in Punjab, Lord, Taljinder Kaur. Speak your blessing, Father. I speak the blessing of the blood covenant over each and every one that is online, over Kiran Kumar Jitu and Sunita Guria Kanswar. Speak the blessing of the blood of the Lamb. Khudavan, Lord, we just meditate on your word, Tere Kalam ki aur. Jab hum niharte hain, Khudavan, Tu hamari aur nihar. और हमसे बातें कर, यीशु मसीह के जलाली नाम में, आमीन। हालेलुया। परमेश्वर के वचन में से कुछ अद्भुत बातें आपके साथ बांटने जा रहा हूँ, और मैं कुछ वर्सेस पढ़ूंगा। ये एविडेंस बाइबल है, दिस इज कॉल्ड EB, एविडेंस बाइबल। इट इज वेरी वेरी पावरफुल वर्क डन इन द ओरिजिनल स्क्रिप्ट्स, और उसकी ट्रांसलेशन है एविडेंस बाइबल। और मैं पढ़ूंगा एक्सोडस, निर्गमन की पुस्तक, उसका 24 अध्याय, उसके 12 से 18 वचन। बुक ऑफ एक्सोडस, निर्गमन की पुस्तक, 24 वर्सेस फ्रॉम 12 टू 18। दिस इज हाउ इट इज रिटन इन द एविडेंस बाइबल। व्हेन द टोरा वाज गिवन ऑन माउंट साइनाई द फर्स्ट टाइम, यू ऑल नो द स्टोरी ऑफ द गिविंग ऑफ द story of the giving of Torah on Mount Sinai and are familiar with the मैं इसके नीचे से पढ़ता हूँ पूरा, आपको वचन देता हूँ, सुनिए ध्यान से। जो एविडेंस बाइबल ऐसे कहती है, एक्सोडस 24:12-18, लिसन केयरफुली। देन याहवे सेड टू मोसेस, कम अप टू मी ऑन द माउंटेन and be there, and I will give you tablets of stone and the Torah, the law and Mizbah. In Hebrew there are two words. One is called Torah, which means law. The other word is Mizbah. Mizbah means commandment. तो प्रभु कहता है मेरे पास ऊपर पहाड़ पे आ, मैं तुझे व्यवस्था दूंगा और अपने हुक्म हुक्म दूंगा, आज्ञाएं दूंगा। विच आई हैव रिटन दैट यू मे टीच देम, जो यहोवा परमेश्वर कहता है मैंने पहले लिख रखी हैं, और तू इन्हें मेरी प्रजा को सिखा। यू मे टीच देम,
So Moses arose with his assistant Joshua, and Moses went up to the mountain of Elohim. And he said to the elders, "Wait here for us until we come back to you. Indeed, Aaron and Hur are with you. If any man has a difficulty, let him go to them." Then Moses went up into the mountain. Now this is a very significant phrase. Not on the mountain, Moses went up into the mountain. Going into the mountain is supernatural ascension. It means Holy Spirit आपको पहाड़ के बीच में से लेके जाता है, पहाड़ के ऊपर नहीं. यही टर्म ग्रीक में लिखी गई है. जब हम पढ़ते हैं यीशु मसीह पहाड़ पे चढ़ गया, उसकी ओरिजिनल ग्रीक ट्रांसलेशन ये है, यीशु मसीह पहाड़ में चढ़ गया. हालेलुया. और पहाड़ शब्द जब आता है बाइबल में, माउंट माउंटेन, तो इसका मतलब है, इसके दो मतलब हैं. पहला मतलब है वो जगह जहाँ पवित्र परमेश्वर यहोवा विराजमान है, वो जगह जहाँ पवित्र परमेश्वर यहोवा की गवर्नमेंट बैठती है, वो जगह जहाँ सेनाओं के यहोवा परमेश्वर की न्यायालय लगता है, सुप्रीम कोर्ट बैठती है, वो जगह, दैट इज कॉल्ड द माउंटेन ऑफ द लॉर्ड, वेयर गॉड हिमसेल्फ सिट्स विद हिज डिवाइन काउंसिल, वेयर द रेन द गवर्नमेंट ऑफ गॉड इज इंस्टीट्यूटेड. और पहाड़ वो भी जगह है जहाँ पे शैतान की गवर्नमेंट बैठती है, शैतान जो हमारा विरोधी है उसकी सरकार जहाँ बैठती है. इसलिए ये लड़ाई है दो माउंटेन्स की. इट इज़ अ बैटल ऑफ द माउंटेन्स. खैर, इस पर फिर मैंने आपको एक बार एक मैसेज दिया भी है, फिर कभी इस पर और गहराई में जाएंगे. तो अभी प्रभु का वचन जो मैं आपके लिए पढ़ रहा हूँ एविडेंस बाइबल में से, तो यहाँ पर लिखा है, Moses went up into the mountain and a cloud covered the mountain. Now the glory of Yahweh glory of Yahweh rested on Mount Sinai and cloud covered it for 6 days. 6 din tak jalal ke badal ne pahad ko dhaank liya. Glory ne, jalal ne badal ko dhaank liya. Aur aapko malum, agar aap original text padhenge, original text batata hai jis pahad pe Yehovah Parmeshwar utra, वो पहाड़ हवा में लेविटेट करने लगा, हवा में उड़ गया वो. और इज़राइली प्रजा उस हवा में झूलते हुए पहाड़ के नीचे आ गई. दैट इज़ द ओरिजिनल टेक्स्ट. हालेलुया. दैट माउंटेन बिगैन टू लेविटेट एज गॉड डिसेंडेड ऑन द माउंटेन एंड द पीपल ऑफ इज़राइल वेंट अंडर द माउंटेन दैट वॉज हैंगिंग अप इन द एयर. हालेलुया. और देखिए, ये शादी का मंडप था, वो पहाड़ जिसके ऊपर यहोवा विराजमान है और जिसके नीचे इज़राइली प्रजा खड़ी है, वो शादी का मंडप है और यहोवा परमेश्वर इज़राइल से शादी करने जा रहा है. सुनिए ध्यान से, यहाँ पे लिखा है, 6 दिन तक पहाड़ जलाल से ढका रहा एंड ऑन द 7th day ही कॉल्ड टू मोसेस आउट ऑफ द मिड्स ऑफ द क्लाउड. हालेलुया. 7वें दिन यहोवा महा प्रतापी परमेश्वर राजाधिराजा मूसा को पुकारता है. यहाँ पे लिखा है, द साइट ऑफ द ग्लोरी ऑफ याहवे वॉज लाइक कंज्यूमिंग फायर ऑन द टॉप ऑफ द माउंटेन इन द आईज ऑफ द चिल्ड्रन ऑफ इज़राइल. इसराइली लोगों को पहाड़ की चोटी, हालेलुया, ऐसे दिखाई देती थी मानो पहाड़ की चोटी को आग लगी हुई है. परमेश्वर की उपस्थिति कंज्यूमिंग फायर है. द प्रेजेंस ऑफ गॉड इज कंज्यूमिंग फायर. हालेलुया. देयरफॉर मैन कैनॉट सी हिम एंड येट लिव. तो वचन में लिखा है, मूसा, सो मोसेस वेंट अप इनटू द मिड्स ऑफ द क्लाउड एंड वेंट अप इनटू द माउंटेन. फिर वही फ्रेज है, फिर वो जलाल के पहाड़ में गया. एक बार पहाड़ पे चढ़ गया, फिर दूसरी बार फिर चढ़ा पहाड़ पे. समझिए इस भेद को. वो माउंटेन पे चढ़ गया, लेकिन माउंट का जो टॉप है, जो ग्लोरी से भरा था, वहाँ पे नहीं गया. जब यहोवा परमेश्वर ने फिर मूसा को बुलाया, 2nd आज्ञा दी, तब मूसा गया उस पर. सो मोसेस वेंट अप इनटू द मिड्स ऑफ द क्लाउड एंड वेंट अप इनटू द माउंटेन
And Moses was on the mountain 40 days and 40 nights. And when he had made an end of speaking with him on the Mount Sinai, he gave Moses two tablets of the testimony, the tablets of stone, written with the finger of Elohim. Hallelujah. इसी वचन को आप पढ़ लीजिएगा निर्गमन 31 की 18 में, जो मैंने आपके लिए पढ़ा ये है एविडेंस बाइबल में से, और ये है निर्गमन एक्सोडस 24:12-18, बट यू रीड अनदर वर्स ऑल्सो विच इज एक्सोडस 31:18, सेम थिंग। हालेलुया। इतना अद्भुत दर्शन, इतना अद्भुत नज़ारा। मूसा जब 40 दिन 40 रात यहोवा के जलाल में रहा, आपको मालूम परमेश्वर की हजूरी में 40 दिन 40 रात सेकंड का हजारवां हिस्सा भी नहीं है, परमेश्वर की उपस्थिति में समय नहीं है। इन द प्रेजेंस ऑफ गॉड, व्हेन यू एंटर इनटू द प्रेजेंस ऑफ गॉड, जब आप परमेश्वर की हजूरी में जाने लगते हैं टाइम स्लो होने लगता है। जब आप वास्तव में पवित्र आत्मा के सानिध्य में चले जाएंगे टाइम स्लो होने लगेगा, और आप बूढ़े नहीं होंगे जल्दी परमेश्वर की हजूरी में, बल्कि आप जवान रहेंगे। क्योंकि परमेश्वर की जो जहां यहोवा परमेश्वर का वास है वहां समय है ही नहीं, इसलिए 40 दिन 40 रात एक पल भी नहीं है। पर जब वो 40 दिन 40 रात वहां पे रहा यहोवा के जलाल में, इसराइली लोग ऊब गए, इसराइली लोग फेड अप हो गए, इसराइली लोगों ने प्रतीक्षा करना छोड़ दिया, इसराइली लोगों ने बाट नहीं जोही। सुनिए ध्यान से सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहोवा परमेश्वर की प्रतीक्षा करना, टू वेट अपॉन द लॉर्ड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। कलीसिया को आज यहोवा की प्रतीक्षा करना नहीं आता है। आज की जनरेशन इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन ढूंढती है, दिस इज द एज ऑफ कंज्यूमरिज्म। यू वॉन्ट एवरीथिंग प्रिटी फास्ट, आपको सब कुछ क्विकली चाहिए। पर वचन में लिखा है दे दैट, यशाया नबी लिखता है दे दैट वेट अपॉन द लॉर्ड, 40 अध्याय में, दे दैट वेट अपॉन द लॉर्ड शैल रिन्यू देयर स्ट्रेंथ। वो जो यहोवा की बाट जोहेंगे वो नया अपना बल नया करेंगे, दे विल माउंट अप विद विंग्स लाइक ईगल, वो उकाबों की तरह पंख ले लेंगे। आपको मालूम उकाब अपनी जवानी को नया करता है, 103 भजन में वायदा है परमेश्वर का, वो तेरे सारे पापों को अधर्म को क्षमा करता, तेरे सारे रोगों से तुझे चंगा करता है, वो तेरी जवानी को उकाब, वो तुझे उत्तम पदार्थों से तृप्त करता है तेरे मुंह को, और तेरी जवानी को उकाब की तरह नहीं करता है। हालेलुया। लेकिन इसराइली लोग, शैतान उनके अंदर था, वो मिस्र से निकले थे लेकिन मिस्र उनके अंदर से नहीं निकला था, रिबेलियन अपोस्टसी, दे वर लोडेड विद रिबेलियन अपोस्टसी। यू नो वट हैपन नेक्स्ट, द पीपल गॉट टायर्ड ऑफ वेटिंग डिडंट दे, एंड डिसाइडेड टू टेक द मैटर इनटू देयर ओन हैंड्स, एंड दे रिवर्ट टू अ स्पॉट ऑफ इजिप्शियन हीदनिज्म, डिसेंडिंग बैक इनटू आइडोलेट्री एंड डिप्रेविटी। अपेरेंटली 40 डेज वॉज अ बिट टू लॉन्ग फॉर देम, and all the excuses they needed to break the covenant, and for their trouble they paid for 40 years wandering through a blistering hot arid desert, troubled by wild tribesmen like Amalekite, Girgashite, Canaanite, Perizzite, Hivite, Jebusites. देखिए उन लोगों ने क्या किया, पल में वो लौट गए मिस्र की पुरानी गंदगी की ओर, मिस्र का पेगनिज्म, मिस्र के बुरे काम। आपको मालूम उन्होंने बछड़ा बना लिया। मैंने आपको बताई एक बड़ी गहरी बात कलाम में, अगर आपको याद हो, सारा जो संसार के अंदर मूर्ति पूजा और सृष्टि की उपासना का सिलसिला चला, ये सब बेबलोन से पैदा हुआ।
और निमरोद, निमरोद और सेमिरामिस उसकी पत्नी और उनका बेटा तमूज, ये तीन प्रोजेनिटर हैं। निमरोद ही एंटी क्राइस्ट बन के वापस लौटेगा। निमरोद पुरुष की पूजा, सेमिरामिस औरत की पूजा। पूरी दुनिया में फर्टिलिटी कल्ट हैं, पूरी दुनिया में। आप सुमेरियन सिविलाइजेशन देख लीजिए, आप कसदियों की सिविलाइजेशन देख लीजिए, आप कैननाइट लोगों की सिविलाइजेशन देख लीजिए, अमेलकाइट लोगों की सिविलाइजेशन देख लीजिए, मिस्री लोगों की संस्कृति देख लीजिए, आप मायन लोगों की संस्कृति देख लीजिए, आप ओरिएंटल चाइनीज मंगोल लोगों की, जैपनीज लोगों की संस्कृति देख लीजिए, आप ग्रीक मिथोलॉजी देख लीजिए, आप किसी भी संस्कृति में विषम में धज नज़र मारें, पुरुष की पूजा और स्त्री की पूजा, असल में पुरुष के प्रजनन अंग की पूजा है और स्त्री के प्रजनन अंग की पूजा है पूरी ही दुनिया में। इसे बोला जाता है फर्टिलिटी कल्ट। फर्टिलिटी कल्ट, स्त्री का अंग और पुरुष का अंग उनकी पूजा है। जिसे बाइबल में क्या कहा गया है, बाइबल में कहा गया बालीम एंड द ग्रोव्स। बालीम, बालों की पूजा, बाल, बालीम का मतलब पति पुरुष, और ग्रोव्स देवियों की उपासना। ये पूरे ब्रह्मांड में है और ये बेबलोन से शुरू हुई है। ये वॉचर्स, वो जो गिराए गए दूत थे जिन्होंने स्त्रियों के साथ सहवास किया और नफलीम पैदा हुए, उत्पत्ति की पुस्तक 6 अध्याय में, और नफलीमों के बाद गिब्रीम पैदा हुए, इलोए पैदा हुए, जिसके विषय में हानूक अपनी पुस्तक में लिखता है, बुक ऑफ इनोक, इनोक बुक नंबर 1, और जशेर की पुस्तक के अंदर जिसका जिक्र है, और बुक ऑफ जायंट्स के अंदर जिसका जिक्र है। ये एपोक्रिफल बुक्स हैं। इनमें से कई बुक्स कैनन में थी पहली सदी में। यीशु मसीह के शिष्य लोग इन्हें पढ़ते थे, लेकिन 3rd सेंचुरी में रोमन कैथोलिक चर्च ने इनको कैनन में से निकाल दिया। खैर, तो फर्टिलिटी कल्ट हैं, स्त्री पुरुष की पूजा, और उनका पुत्र है जो तमूज, और आकाश के गणों की पूजा है। आकाश के अंदर जो वॉन्डरिंग स्टार्स हैं, बाइबल में उन्हें वॉन्डरिंग स्टार्स कहा गया है, जो कि प्लैनेट हैं। बाइबल में प्लैनेट वर्ड नहीं है, लेकिन ये वॉन्डरिंग स्टार करके यहूदा अपनी पत्री में लिखता है। ये वॉन्डरिंग स्टार्स जो कॉन्स्टलेशन बनी है आकाश के अंदर, उन कॉन्स्टलेशन की पूजा है, जिसे हिंदी में लिखा है आकाश के गणों की पूजा। तो इसराइल क्या करता था, इसराइल फर्टिलिटी कल्ट की पूजा करता था और आकाश की कॉन्स्टलेशन। यहोवा परमेश्वर ने एक अद्भुत काम किया। मिस्र के अंदर सारी कॉन्स्टलेशन की पूजा होती थी। आपको मालूम गीज़ा के पिरामिड जो हैं और स्पिंक्स जो है इजिप्ट में, कैरो में, स्पिंक्स क्या है, स्पिंक्स के अंदर शेर और औरत की पिक्चर बनी हुई है। जो स्पिंक्स है, शेर और औरत, आपको मालूम वो क्या है, वो जो पिरामिड्स हैं गीज़ा के, वो स्टार्स को पॉइंट करते हैं, कॉन्स्टलेशन को। वो मनुष्य के द्वारा बनाए गए स्ट्रक्चर नहीं है, वो प्री डिल्यूवियन स्ट्रक्चर्स हैं, नूह की जल प्रलय से पहले बनाई गई इमारतें हैं, उन्हें मेगालिथिक स्ट्रक्चर बोलते हैं। हमारे देश में भी हैं ऐसे स्ट्रक्चर जो नूह की जल प्रलय से पहले के बने हैं और जिनको वॉचर्स ने बनाया है, या वॉचर और मनुष्यों ने मिलकर बनाया है, लेकिन उनको बनाने का जो आर्किटेक्चरल कला है वो आज भी विज्ञान के पास नहीं है, जो उस समय नूह के समय, जब उन वॉचर ने अपनी प्रोजनी शुरू की पृथ्वी के ऊपर, एक नया डीएनए, उस डीएनए को पल्यूट किया, इसीलिए यहोवा परमेश्वर ने उन सबको जल प्रलय में मार दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया, क्योंकि वो ह्यूमन डीएनए को करप्ट कर रहे थे। किस लिए कर रहे थे, ताकि वो ना जगत में आ सके जो शैतान के सिर को कुचलेगा। हालेलुया। तो मिस्र में वो इनकी पूजा करते थे। जो स्पिंक्स है उसका अध्ययन कीजिएगा।
वो दो कॉन्स्टेलेशन है, एक है विर्गो और दूसरी है लियो। ये विर्गो कौन है? ये विर्गो है वर्जन। विर्गो को बोलते हैं कन्या राशि। कन्या राशि क्या है? एक लड़की है कुंवारी जिसने बच्चा पकड़ा हुआ है। ये किसे दिखाती है? ये इज़राइल को दिखाती है और ये मरियम को दिखाती है, यीशु मसीह को। और दूसरी राशि इसमें क्या है स्फिंक्स में? वो है लियो। लियो अर्थात शेर, सिंह, सिंह राशि लियो। वो यीशु मसीह का पृथ्वी पे आगमन है, दो आगमन। वो पहले आया औरत की कोख से मेमना बनके, अब आएगा यहूदा के गोत्र का बब्बर शेर बनके। तो ये पूरी कॉन्स्टेलेशन यीशु मसीह की कहानी है, जिसे अन्य जाति के लोगों ने हाईजैक किया है। ये यहोवा ने रखी है आकाश में। मेष राशि, मेष वो मेढ़ा है मेमना, जब इसहाक को बांध दिया हमारे पिता इब्राहिम ने, इसहाक उससे पहले प्रश्न करता है, पिताजी आग है, जगवेदी है, लेकिन वो मेमना कहाँ है? तो इब्राहिम कहता है मेमना यहोवा प्रोवाइड करेगा, लेकिन इब्राहिम वर्ड बोलता है याहुआ याहिरा, याहुआ याहिरा, जिसका मतलब द लॉर्ड विल प्रोवाइड, और जिसका मतलब द लॉर्ड विल बिकम द लैम। परमेश्वर मेमना बनेगा। द लॉर्ड विल हिमसेल्फ बिकम द लैम एंड ही विल कम टू डाई एज एन अटोनिंग डेथ फॉर द सिनफुल मैनकाइंड। हालेलुया। तो इज़राइल जो है मिस्र में रह के मिस्र के पेगनिज्म, हीदनिज्म को अच्छी तरह जानता था। तो ये जो मैं बता रहा हूँ आपको, वो मेमना, वो मेढ़ा, वही है यीशु मसीह जो इब्राहिम को दिखाई देता है, जिसके सिंह झाड़ी में फंसे होते हैं, जिसे इसहाक की जगह कुर्बान किया जाता है। हालेलुया। और आप जानते हैं उसके बाद अगली राशि है टॉरस, जिसे बुल कहते हैं, ऑक्स कहते हैं। आपको मालूम बाइबल में खरबीम के, खरब के चार चेहरे हैं, लिविंग बींग के, जो लिविंग क्रीचर हैं। एक है उकाब का, एक है मनुष्य का, एक है शेर का, और एक है बैल का, बुल का, ऑक्स का। हालेलुया। ये चारों चेहरे जो लिविंग क्रीचर के हैं, ये चारों चेहरे यीशु मसीह के हैं। मत्ती मरकुस लूका यूहन्ना में यीशु मसीह के चार चेहरे हैं। मत्ती की इंजील में यीशु मसीह यहूदा के गोत्र का बब्बर शेर है, जो इसराइलियों के लिए है। मरकुस में यीशु मसीह बैल बन के आया है, गुलाम बन के सेवा करने। मरकुस 9 की 45 में यीशु मसीह कहते हैं, मैं सेवा करवाने के लिए नहीं बल्कि सेवा करने और अपने आप को मनुष्य जाति के प्रायश्चित के लिए देने आया हूँ। और लूका में यीशु मसीह मनुष्य है, एक परफेक्ट मैन है। और यूहन्ना में यीशु मसीह उकाब है, ईगल अर्थात परमेश्वर है। मत्ती अपना सुसमाचार लिखता है यहूदी लोगों के लिए, इसलिए वो यीशु मसीह की वंशावली, मत्ती रची सुसमाचार पहले अध्याय में यीशु मसीह की जीनियोलॉजी को एस्टैब्लिश करता है। और कहाँ से यीशु मसीह की जड़ें दिखाता है? इब्राहिम से, इसहाक से, यकूब से, क्योंकि वो इसराइलियों के पुरखे हैं, पैट्रियार्क हैं। तो वो बताता है यीशु मसीह इब्राहिम का बीज है। हालेलुया। मरकुस में कोई वंशावली नहीं है। मरकुस ने अपनी इंजील जो है वो लिखी है रोमन लोगों की। Romans were enslaving people. They were colonizing the world and turning human being into slaves. They were looking for a servant always. So Jesus is presented to the Romans as a servant by the Gospel of Mark. Marcus नौकर बना के पेश करता है और ox के रूप में, बैल के रूप में, और Luca उसको मनुष्य बना के पेश करता है। लूका अपनी गॉस्पल लिखता है ग्रीक लोगों के लिए, सबसे फाइन लिटरेरी गॉस्पल, सो प्रोफाउंड एंड डीप। लिटरेरी हिसाब से वो है
वो है लूका रचित सुसमाचार। लूका बहुत गहरे शब्द इस्तेमाल करता है। लूक वॉज अ फिजिशियन एंड और बड़ा प्रोलिफिक राइटर था, तो बहुत गहरा सुसमाचार लिखता है लूका ग्रीक लोगों के लिए। ग्रीक वर एविड लिसनर्स एंड वोरेशियस रीडर्स, तो उनके लिए लिखता है लूका। और यूहन्ना लिखता है पूरे संसार के लोगों के लिए, और ये ना के पेश करता है। हालेलुया। तो आपको मालूम परमेश्वर ने क्या किया? परमेश्वर ने जो ये चीज़ें सीख ली इसराइलियों ने, ये परमेश्वर ने लिखी है गॉस्पल ऊपर, ये स्टोरी है जीसस की। लेकिन ये जो प्लैनेट्स हैं, ये हमारे, इनके द्वारा हमारे भाग्य का निर्धारण नहीं होता। हमारा जीवन, हमारे जीवन के दिन हमारे परमेश्वर यहोवा के हाथ में हैं। हम इनकी मूवमेंट के द्वारा अपना जीवन नहीं चलाते। हालेलुया। तो जब वो मिस्र से निकल रहे थे तो परमेश्वर ने क्या किया? मेमने की कुर्बानी दी, क्योंकि इन 12 राशियों को मिस्र में पूजा जाता था। एरीज की पूजा होती थी। जब एरीज की पूजा होती थी तभी परमेश्वर ने एरीज अर्थात मेमने को कुर्बान करवा दिया। और उसके बाद वो निकल के चले, लगभग एक महीना चलते रहे और सिनेई पहाड़ के पास आ गए। और जब मूसा परमेश्वर के जलाल में चला गया तो उन लोग कहने लगे, हमारे लिए देवते तैयार करो जो हमारा मार्ग प्रशस्त करें, जो हमारी अगुवाई करें। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने आग में अपने गहने डाले और उन्होंने एक बछड़ा तैयार किया। क्यों बछड़ा? क्योंकि सेकंड जो राशि है वो है टॉरस। आकाश में उन्होंने देखा, कॉन्स्टलेशन ऑफ टॉरस वॉज ऑन द हराइजन, इसलिए उन्होंने बछड़ा बना लिया, क्योंकि वो अभी भी राशियों की पूजा करते थे, फर्टिलिटी कल्ट की पूजा करते थे। बाइबल में तीन चीज़ें हैं, सुनिए ध्यान से। बाइबल में प्रभु कहता है कि तुम बाल की पूजा करते हो, बाइबल में प्रभु कहता है तुम ग्रोव्स की पूजा करते हो, वृक्षों के नीचे जाके ग्रोव्स की, देवियों की पूजा करते हो, और फिर परमेश्वर कहता है तुम आकाश के गणों की, प्लैनेट्स की पूजा करते हो। ये तीन पूजाएं दुनिया के अंदर। यही वजह थी कि यहोवा परमेश्वर ने रोमियों की पत्री 1:19-20 वचन में लिखा है, यहोवा ने दुनिया को त्याग दिया। निमरोद जो बुर्ज बना रहा था वो इसीलिए बना रहा था, शैतानी आत्माओं के संग मिलके यहोवा के सिंहासन पे हमला करना, विद्रोह करना और इन आकाश के गणों की पूजा करना। हालेलुया। तो मैं आपके लिए वचन पढ़ना चाहता हूँ, ये भी मैं एविडेंस बाइबल में से पढ़ूंगा। ये हैं निर्गमन की पुस्तक 32:15 से, Exodus 32:15। तो क्या लिखा है? एंड मोसेस टर्नड एंड वेंट डाउन फ्रॉम द माउंटेन एंड द टू टैबलेट्स ऑफ द टेस्टमनी वर इन हिज हैंड, द टैबलेट्स वर रिटन ऑन बोथ साइड्स, ऑन वन साइड एंड ऑन द अदर दे वर रिटन। नाउ द टैबलेट्स वर द वर्क ऑफ एलोहीम एंड द राइटिंग वॉज द राइटिंग ऑफ एलोहीम एनग्रेव्ड ऑन द टैबलेट्स। And when Joshua heard the noise of the people as they shouted, he said to Moses, "There is a noise of war in the camp." But Moses said, "It is not the noise of the shout of victory, nor the noise of the cry of defeat, but the sound of singing I hear." So it was as soon as he came near the camp that he saw the calf and the dancing. Moses' anger became hot, and he cast the tablets out of his hands and broke them at the foot of the mountain. मूसा यहोवा से वो तख्तियां लेके आ रहा है। यहोवा ने खुद तख्तियां बना के रखी हैं, खूबसूरत हीरे से भी कीमती पत्थर के ऊपर बनाई हैं, वो सैफायर स्टोन के ऊपर, बहुत नायाब पत्थर पे यहोवा ने अपनी उंगली से लिखा है, 2 स्टोन की टैबलेट पे ऑन बोथ साइड्स। और उसने मोसेस को दे दिया कि मेरी प्रजा को सिखा, क्योंकि यहोवा वो कतूबा है हिब्रू में, कतूबा, कतूबा का मतलब मैरिज कॉन्ट्रैक्ट है। इसराइल यहोवा के संग शादी कर रहा है, यहोवा पहाड़ ऊपर हवा में तैर रहा है और इसराइल पहाड़ के नीचे है, दैट्स हाउ द ओरिजिनल हिब्रू टेक्स्ट सेज। और कतूबा मैरिज हो रही है, लेकिन इसराइल ने
शादी की वाचा को पहले ही तोड़ दिया है। वो बछड़े की पूजा कर रहे हैं, रंगरलियां मना रहे हैं, नाच रहे हैं और व्यभिचार कर रहे हैं, नंगे होके गंदे काम कर रहे हैं और जीज उस बछड़े की मूर्ति के आगे। तो मूसा क्या करता है, मूसा उन तख्तियों को तोड़ देता है। मुझे ऐसा लगता है अगर मोजेज उन तख्तियों को ना तोड़ता तो शायद इज़राइल फना हो जाता। और लिखा है, बहुत सारे ज्यूइश रिसोर्सेज बताते हैं कि वो बहुत नायाब तख्तियाँ थी जो मोजेज ने तोड़ दी। कुछ कुछ लोगों का विचार है कि बहुत हैवी थी एंड सुपरनेचुरली मोजेज कुड कैरी देम। कुछ लोगों का विचार है कि वो स्लेट्स टाइप थी, लेकिन जब तोड़ दी तो उसके बाद आपको मालूम क्या हुआ, 3,000 लोग मारे गए। और आपको मालूम जिस दिन यहोवा परमेश्वर इसराइलियों के साथ शादी कर रहा था, इसराइलियों को अपनी, मैंने आपको बताया तोरा और मिज़बा दो शब्द हैं, तोरा का मतलब अपनी व्यवस्था दे रहा था, मिज़बा का मतलब अपने हुक्म अपनी आज्ञाएं दे रहा था। उस दिन शादी हो रही थी, इसराइल ने शादी से पहले व्यभिचार कर लिया और इसराइल ने यहोवा की प्रतीक्षा नहीं, मूसा की प्रतीक्षा नहीं की और वो तख्तियां तोड़ दी गईं और परमेश्वर की जजमेंट 3,000 उन लोगों पे गिरी जो मूर्ति पूजा में, बछड़े को बनाने में या बछड़े की पूजा के लिए उकसाने में हारून के ऊपर प्रेशर डाल रहे थे। वो 3,000 लोग मारे गए। और ये दिन था भाइयों और बहनों पंतेकुस का दिन। द डे ऑफ पेंटेकोस्ट इज़ एक्चुअली द डे ऑफ वेडिंग। पंतेकुस्त का दिन शादी का दिन है। जो पहला पंतेकुस्त था वो सिनई पर्वत पे मनाया गया और 3,000 लोग मारे गए। दूसरा पंतेकुस्त यरूशलम में मनाया गया और 3,000 के करीब लोगों ने यीशु मसीह को ग्रहण कर लिया। हालेलुया, हालेलुया। तो दूसरी बार प्रभु यहोवा क्या कहता है, पढ़िए जरा वचन पढ़िएगा। प्रभु यहोवा कहता है मोजेस से, निर्गमन एक्सोडस 34:1-5, सुने ये भी, मैं पढ़ रहा हूँ एविडेंस बाइबल से। टू फ्रेश टैबलेट्स कट देन अकॉर्डिंग टू द टेक्स्ट फॉलोज द पनिशमेंट ऑफ द पीपल एंड, ये मैं वैसे पढ़ रहा हूँ चैप्टर एंड, मैं अब पूरा वचन पढ़ देता हूँ आपको। एंड याहवे सेड अन टू मोजेस, मोजेस कट टू टैबलेट्स ऑफ स्टोन लाइक द फर्स्ट वंस एंड आई विल राइट ऑन दीज टैबलेट्स द वर्ड दैट वर ऑन द फर्स्ट टैबलेट्स विच यू ब्रोक शैटर्ड। सो बी रेडी इन द मॉर्निंग एंड कम अप इन द मॉर्निंग टू द माउंट साइनाय एंड प्रेजेंट योर सेल्फ टू मी देयर ऑन द टॉप ऑफ द माउंटेन एंड नो मैन शैल कम अप विद यू दिस टाइम एंड लेट नो मैन बी सीन थ्रू आउट ऑल द माउंटेन नीदर द फ्लॉक्स नॉर द हर्ड फील्ड बिफोर दैट माउंटेन। प्रभु कह रहा अब कोई भी दिखाई ना दे मुझे सिवाय तेरे। तो एक्सोडस 34:1-5 में ये लिखा है और आगे लिखा है, सो मोजेस कट टू टैबलेट्स ऑफ स्टोन लाइक द फर्स्ट वन दैट वर कट बाय याहवे। देन मोजेस रोज अर्ली इन द मॉर्निंग एंड वेंट अप टू द माउंट साइनाय एज याहवे हैड कमेंडेड एंड ही टुक इन हिज हैंड द टू टैबलेट ऑफ स्टोन ही हैड कट। देखिए ध्यान से, मोजेस ने जो तोड़ दी ना दो तख्तियाँ, वो मोजेस को खुद बनानी पड़ी, एग्जैक्टली सेम डिज़ाइन की, एग्जैक्टली जो मोजेस ने ऑलरेडी देखी थी दो टैबलेट। इस बार यहोवा ने मोजेस को टैबलेट बना के नहीं दी। एविडेंस बाइबल में से मैंने आपके लिए पढ़े ये वचन एक्सोडस 34:1-5। इस बार यहोवा ने मूसा से कहा तू खुद दो तख्तियां बना के लेकर आ और अब की बार किसी को माउंटेन पे नहीं लेके आना। और मोजेस ने खुद बनाई। ये है लॉ ऑफ रेस्टिट्यूशन। बाइबल में एक लॉ ऑफ रेस्टिट्यूशन है, जिस चीज का आप नुकसान करते हो उस चीज की आपको भरपाई करनी पड़ेगी, आपको भरना पड़ेगा वो नुकसान। ये रेस्टिट्यूशन का लॉ है। मोजेस को खुद एग्जैक्टली वैसी तख्तियाँ बनानी पड़ी और चट्टान में से स्लेट काटनी पड़ी
और मैंने आपको बताया कि बहुत गर्म टेम्परेचर था उस मंथ में जब वो वहाँ थे सिनई पर्वत के पास, और रेतीला इलाका है, रेगिस्तान है, हॉट टेम्परेचर है और बड़ी हॉस्टाइल एनवायरनमेंट है और सैंडी तूफान भी चलते हैं। तो मोसेस को ये काम करना पड़ा बिकॉज ही ब्रोक द टैबलेट्स, उसने उन्हें तोड़ा था, इसलिए उसको खुद बनाना पड़ा। हालेलुया, इस बार यहोवा ने नहीं बना के दी तख्तियाँ, यहोवा ने मूसा से कहा जो तूने तोड़ी हैं उनको खुद बना। हालेलुया, थैंक यू जीसस। तो मोसेस क्या करता है, यहोवा के लिए लेके जाता है ब्लैंक टैबलेट, खाली टैबलेट्स पत्थर की, और मोसेस कहता है उन्हें लेके आ, चिजल देम स्वेल्टरिंग हीट में, रीमॉडल देम, शेप देम अकॉर्डिंग टू द सेम थिकनेस एज यू हैव ऑलरेडी सीन, एंड यू हैव टू डू दिस वर्क बाय योरसेल्फ। मोसेस को ये काम खुद करना था, मोसेस की कोई सहायता नहीं कर सकता था, मूसा को खुद वो तख्तियाँ तैयार करनी पड़ी। और वो तख्तियाँ तैयार करके यहोवा के हजूर में जाता है। कुछ लोग यहाँ से एक डॉक्ट्रिन निकालते हैं जो कि गलत है, जैसे मॉर्मन लोग हैं, लैटर डे सेंट, उन लोगों की शिक्षा है, वो कहते हैं कि जो पहली तख्तियाँ मोसेस को लिख के दी यहोवा ने, जो मोसेस ने तोड़ दी, उसके अंदर मलकीसिदक के कानून थे, वो सुपीरियर लॉ था, वो हायर लॉ था, उसके अंदर ऊंची टोरा थी। लेकिन जब दूसरी बार उन्होंने तोड़ दी और मोसेस खुद लेके गया, उसके ऊपर यहोवा ने एरोनिक या लिविटिकल लॉ लिख के दिए, अर्थात जो तख्तियाँ तोड़ दी गईं उसमें उच्चतम व्यवस्था थी, और जो तख्तियाँ दूसरी बार मोसेस को मूसा लेके गया यहोवा ने लिख के दी, उनके अंदर निचले स्तर की व्यवस्था थी। ये टीचिंग गलत है, क्योंकि इस शिक्षा की कोई भी फुटिंग बाइबल में नहीं मिलती, बाइबल में किसी भी जगह ऐसी शिक्षा की ओर कहीं इशारा नहीं किया गया। तो ये शिक्षा फॉल्स टीचिंग है, गलत शिक्षा है, ये सही शिक्षा नहीं है। हालेलुया। तो वचन में मैं पढ़ता हूँ आपके लिए 34 अध्याय व्यवस्था विवरण, उसके 28 और 29 वचन को आपके लिए पढ़ रहा हूँ। सॉरी, व्यवस्था विवरण नहीं है, ये निर्गमन है, एक्सोडस 34:28-29। फिर मैं एविडेंस बाइबल से पढ़ रहा हूँ, कूच की पुस्तक जिसे हम निर्गमन की पुस्तक कहते हैं, उसका 34 अध्याय 28 और 29 वचन आपके लिए पढ़ रहा हूँ, सुने। याहवे रोट ऑन द टैबलेट द वर्ड्स ऑफ द कवेनेंट द 10 कमेंडमेंट्स। नाउ इट वॉज सो व्हेन मोसेस केम डाउन फ्रॉम माउंट साइनाय द 2 टैबलेट्स ऑफ द टेस्टमनी वर इन मोसेस हैंड व्हेन ही केम डाउन। लिखा है खुद यहोवा ने दोबारा उन तख्तियों पे जो मूसा ज़मीन से लेके आया था, जो पहली तख्तियाँ थी वो स्वर्गीय थी, दूसरी जो तख्तियाँ थीं वो मोसेस लेके आया, और यहोवा ने उनके ऊपर 10 डबरीम बोलते हैं इनको, 10 डबरीम, हालेलुया, 10 वचन यहोवा ने उसके ऊपर लिख दिए, हालेलुया, हालेलुया। तो मैं पढ़ता हूँ आपके लिए इसका 29 वचन फिर से, ये मैं पढ़ता हूँ ESV वर्जन से। When Moses came down from Mount Sinai with 2 tablets of the testimony in his hands, as he came down from the mountain, Moses did not know that the skin of his face shone because he had been talking with Elohim. तो 29 वचन में क्या लिखा है, जब मोसेस नीचे आया तो मूसा को पता नहीं था, उसकी खलड़ी जो थी सूर्य की तरह चमक रही थी, क्यों? क्योंकि वो इलोहीम के साथ बातें कर रहा था। आप ध्यान से देखिएगा, ये बहुत डीप स्टडी है, यहाँ पे इस टेक्स्ट में आपको कहीं शब्द मिलता है इलोहीम, पहले मैंने इलोहीम वर्ड पढ़ा लेकिन बाद में याहवे है। जब यहोवा परमेश्वर इसराइल के संग शादी करने लगता है, अपनी वाचा देने लगता है, तब यहोवा अपने आप को प्रस्तुत करता है एज याहवे,
यहोवा, याहवे, याहुआ, ये परमेश्वर का नाम है, कवनेंटल नेम। दुनिया के लोग उसे इलोहिम कह सकते हैं, लेकिन दुनिया के लोग उसे याहुआ या याहवे नहीं कह सकते। याहवे नाम यहोवा परमेश्वर का उनके लिए है जिन्होंने यहोवा से शादी की है। वाचा का नाम है यहोवा का, हालेलुया। तो सुनिए, मैं ओरिजिनल टेक्स्ट में से पढ़ रहा हूं, मसियानिक ट्रांसलेशन। याहवे रोट अलफताब, जब बार बार बाइबल के अंदर अलफताब बोल जाता है, याहवे रोट अलफताब, जिसको वर्ड्स ऑफ द कवनेंट, वाचा के शब्दों को लिखा, द टेन कमेंडमेंट्स, व्हेन मोसेस केम डाउन फ्रॉम माउंट सिनाई विद द टैबलेट्स ऑफ द टेस्टिमनी इन हिज हैंड, मोसेस हैंड, इन मोसेस हैंड, व्हेन ही केम डाउन फ्रॉम द माउंटेन, मोसेस डिड नॉट नो दैट द स्किन ऑफ हिज फेस शोन बाय द रीजन ही स्पोक विद याहवे। हालेलुया। मोसेस केम डाउन फ्रॉम माउंट सिनाई विद टू टैबलेट्स ऑफ टेस्टिमनी, मूसा के हाथ में थी। यहाँ पे अलफताब, आपको मालूम अलफताब किसका नाम है? ये यीशु मसीह का नाम है। यीशु मसीह कहते हैं मैं अल्फा और ओमेगा हूँ। अल्फा और ओमेगा ग्रीक भाषा के पहले, ग्रीक भाषा का पहला और आखिरी अल्फाबेट है। हम जानते हैं यीशु मसीह ग्रीक नहीं बोलता था, तो यीशु मसीह ने हिब्रू में कहा आई एम द अलफ एंड ताब, मैं अलफ और ताब हूँ। हालेलुया। यीशु मसीह कहते हैं मैं अलफ और ताब हूँ। हालेलुया। तो प्रभु 10 डबरीम देता है, 10 नियम। हालेलुया। 10 डबरीम इन्हें बोला जाता है, बनी इसराइल को देता है। और सुनिए ध्यान से, हालेलुया। पहला जो सेट है, पहला सेट दो टैबलेट है, मेड बाय याहवे, यहोवा ने एडवांस में बना के रखी हैं। मोसेस को कहता आके ले जा, रिटन बाय याहवे इन एडवांस, यहोवा ने खुद, एलोहिम नहीं। जो पहला सेट था टैबलेट का, इट वाज रिटन बाय याहवे इन एडवांस एंड इट वाज मेड बाय याहवे इन एडवांस। सेकंड सेट मेड बाय मोसेस प्रायर टू हिज सेकंड असेंट, रिटन बाय याहवे ड्यूरिंग द सेकंड डिसेंट। जब दूसरी बार मूसा नीचे उतर के आने लगता है तब यहोवा लिख कर देता है, लेकिन वो तख्तियां जमीनी हैं, मूसा जमीन से लेकर गया। तो सिग्निफिकेंस क्या है? सिग्निफिकेंस है, हमने देखा है एक रेस्टिट्यूशन का लॉ है कि मूसा ने तोड़ा उसको और मूसा को उसकी भरपाई करनी पड़ेगी। आपको मालूम मरीबा के पानियों पे क्या हुआ था? मोसेस के विषय में परमेश्वर कहता है मेरे घराने का सबसे हम्बल व्यक्ति है, सबसे हलीम। तो जब इज़राइल कुड़कुड़ाता बुड़बुड़ाता है, 25-30 लाख लोग हैं, वो कुड़कुड़ाते और बुड़बुड़ाते हैं, मोसेस और उसका भाई एरन चट्टान के पास खड़े होकर क्या कहते हैं? क्या हम यहोवा हैं जो तुम्हारे लिए पानी निकालें? वो क्रेडिट लेते हैं उस मिरकल के लिए, उस जैसे मनुष्य के हृदय में आ जाती है भावना कि मैं कितना बड़ा पास्टर हूँ, मैं कितना रूहानी हूँ, कितने गहरे गहरे भेद मेरे पास हैं, कितने बड़े बड़े काम मेरे द्वारा होते हैं। यही है भाई और बहनों जो इनिक्विटी वचन में लिखा है, लूसीफर में पाई गई, बिकॉज ऑफ द अबंडेंस ऑफ योर मर्चेंडाइज। 28 अध्याय इज़ेकियल में मैंने आपको इस पर टीचिंग दी है, इनिक्विटी वॉज फाउंड इन दी। हालेलुया। तो मोसेस ने परमेश्वर को जलाल नहीं दिया, जलाल को रख लिया अपनी ओर। तो प्रभु ने क्या किया? प्रभु ने मोसेस से कहा कि अब तू वायदे की धरती में नहीं जा सकता, बल्कि तू माउंट नीबू से देख ले। हालेलुया। माउंट नीबू से इसे देख ले, उस देश में जा नहीं सकता। तो रेस्टोरेशन का जो डिवाइन लॉ है, ऑल हैव फॉलन शॉर्ट ऑफ द ग्लोरी ऑफ द लॉर्ड फॉर ऑल हैव सिंड, तो सबने पाप किया, परमेश्वर की महिमा से गिर गए, तो इसको रेस्टोर करना जरूरी है। तो मनुष्य जाति में से कोई इसे रेस्टोर नहीं कर सकता,
क्योंकि मनुष्य के जीनोम में, मनुष्य के डीएनए में इनहेरिटेड पाप है जो आदम से चला है, जीन्स के अंदर बसने वाली इनिक्विटी है जो मनुष्य की सेकंड नेचर है, जो मनुष्य की नेचर एट डिफॉल्ट है। तो स्वर्ग से यीशु मसीह को आना पड़ा रेस्टिट्यूशन के लिए। हालेलुया। जहां अपोस्टेसी है वहां परमेश्वर रेस्टिट्यूशन करता है। अपोस्टेसी का मतलब गिर जाना परमेश्वर के हुक्मों से, परमेश्वर के नियमों से, परमेश्वर की विधियों से गिर जाना। हालेलुया। देखिए कितनी बड़ी रेस्टिट्यूशन है जो प्रभु यीशु मसीह अपने ब्लड से, अपने खून से आपके और मेरे लिए करता है। आप और मैं कभी भी पवित्र परमेश्वर यहोवा के हजूर में खड़े होने के लायक नहीं थे। यीशु मसीह जगत में ना आता, सारी मानव जाति अंधकार में रहती, जीवित परमेश्वर यहोवा से अलग रहती। यीशु मसीह रेस्टिट्यूशन के लिए आया है, रेस्टोर करने के लिए। ही हैज़ कम टू रेस्टोर ऑल थिंग्स। यीशु मसीह मैनकाइंड को रेस्टोर करता है, यीशु मसीह पूरी क्रिएशन को रेस्टोर करता है, यीशु मसीह हेवनली चीज़ों को भी रेस्टोर करता है, यीशु मसीह सब चीज़ों को रेस्टोर करता है अपने पवित्र लहू के द्वारा। हालेलुया। तो आइए प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, मैं इन सब तेरे लोगों के लिए प्रार्थना करता हूँ, अमनदीप कुमार के लिए, जसपाल सिंह के लिए, खास करके जसपाल सिंह भाई की पत्नी की चंगाई के लिए सब मिलकर प्रार्थना करें। यहोवा परमेश्वर इस भाई की पत्नी को चंगाई दे। खुदावंद अपना हाथ जसपाल सिंह की बीवी पे बढ़ा। लॉर्ड लेट देयर बी अ ग्रेट मिरेकल ऑफ ग्रैंडर नेचर दैट विल ब्रिंग ऑनर एंड ग्लोरी टू यू, फॉर यू डू वंडर्स एंड ग्रेट एंड माइटी थिंग्स। टच जसपाल सिंह वाइफ, लेट द कर्स ब्रेक, एवरीथिंग देयर इज फ्रॉम द डेमोनिक किंगडम बी रिप्ड ऑफ इन द माइटी नेम ऑफ जीसस फ्रॉम हर लाइफ। लॉर्ड टच हरपाल सिंह बाजवा एंड हिज फैमिली, ओपन डोर फॉर दिस मैन, फॉर जसवीर सिंह सुरिंदर योर ब्लेसिंग, फॉर साबी सुरजीत एंड हिज फैमिली योर माइटी हैंड एंड अनॉइंटिंग, ओवर विनोद क्रिश्चियन फ्रॉम कैनेडा योर ब्लेसिंग एंड अनॉइंटिंग, ओवर हिज वाइफ विनोदनी क्रिश्चियन एंड ओवर हिज Household, your blessing. Over Brother Sahil from Pakistan, I unleash your blessing, Father. Being your priest, I sprinkle the blood of the Lamb over him and over his household. Lord, I bless Cecilia Romer. I plead the blood of the Lamb over this person and the entire household and family. I speak blessing, anointing and favor over Harjeet Singh, over Reena Kumari from Himachal. Lord, teach her your word, teach her your ways, teach her and her husband to be grateful. You really bless them. There was a time when they had no job, when they had nothing in their home. I used to go there. There was poverty. Let not this lady Reena Kumari forget what Jesus has done. And let her be grateful. Let her husband be grateful. Let them not become proud and arrogant. Lord, I pray thee in the name of Jesus. I pray for Daisy V.S. for your blessing. Touch her with your mighty hand. Mangal Thapa and his family, may you bless them, Lord, in the name of Jesus. Lord, I pray for Vinita Chopra from Australia, for your blessing, for your mighty hand, for your spirit that will grant her and her husband wisdom and understanding and knowledge. And Lord, I pray that they will walk in your ways, they will walk in your path, Lord, and their life will glorify you, and they will live for your glory, and Lord, for your kingdom, in the mighty name of Jesus, I pray. Hallelujah. Lord Jesus, I pray for all the loved ones that are online, for each one of them. I plead your blood over them, people from Britain, people from Canada, people from the United States, people from other nations in the oriental countries. I bless them. People from India, from different parts. I speak blessing and anointing. Tere lahu ki jai ho. Teri mahima ho, tujhe jalal dete hai khudavan. Hallelujah. Tera kalam dil mein rakha hai. Tera vada
हर एक सच्चा है, तेरा ही नाम सबसे अच्छा है, तेरा ही नाम सबसे अच्छा है। लॉर्ड ब्लेस कुंदन शाह, ब्लेस मीनू सूद। लॉर्ड लॉर्ड आई प्रे इन द नेम ऑफ जीसस, ब्लेस दोज हुज नेम आई मे नॉट हैव एक्नॉलेज लॉर्ड बट यू नो देम, ब्लेस देम आई प्रे दी। तुझे महिमा मिले, तुझे जलाल मिले, जलाल मिले तुझे यीशु, हर हाल मिले तुझे यीशु, मसा के लिए शिफा के लिए रहम के लिए वफा के लिए, जलाल मिले तुझे यीशु, जलाल मिले तुझे यीशु, रहम के लिए शिफा के लिए। खुदावंद हरजीत सिंह की पत्नी रजनी देवी के लिए भी मैं प्रार्थना करता हूँ। लॉर्ड बाय योर ब्लेसिंग एंड फेवर शी इज प्रेग्नेंट नाउ, ब्लेस द फ्रूट ऑफ अ वूम आई प्रे। लॉर्ड ब्लेस एग्नेस लाल फ्रॉम दिल्ली आई प्रे दी, मे योर हैंड बी अपॉन हर। लॉर्ड ब्लेस रोजी सिंह एंड लॉर्ड ब्लेस मलवीना राम फ्रॉम कैनेडा एंड हर हाउस होल्ड आई प्रे दी लॉर्ड। थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू वंस अगेन। आई ब्रिंग एवरी वन दैट इज लाइव एंड देयर फैमिली, देयर रिलेटिव्स, देयर लव्ड वंस, देयर सिबलिंग्स, ऑल ऑफ देम अंडर द ब्लड द लैम्ब। तेरी महिमा हो, तुझे जलाल देते हैं खुदावन। यीशु मसीह तेरे जलाली नाम में इस दुआ को हम मांगते हैं, आमीन। सबको जय मसीह की।